mitigation and exporting to insurance. Would you have this, from ECGC Limited? Along with Mr. Vikas Deshmukh, he is ECGC Limited. I now request our, one of our member to present a bouquet on behalf of ETCH to Mr. Srivastava. I now request again to, sir, to present a bouquet to Mr. Vikas Deshmukh. I now request Mr. Srivastava to proceed further. At the outset, I'd like to welcome all of you for today's program seminar on the methods of payment. Basically, as you all are in exports, and if we have seen in the past that handicraft segment is one of the most important segment in export industry. Now I was just going through the figures in the booklet provided by EPCH. The figure shows that the total exports from the country was 300 billion, to the tune of $300 billion, out of which $3.8 billion, which contributes only 1.15% of handicraft exports from the country. It's a, one of the most important segments. What it basically needs, because if you see, since the inception of EPCH, that is in the year 86-87, the total handicraft exports was to the tune of some 386 crores, which has increased to many folds, some to 26,590 crores. So it's a drastic increase, but it's still what it needs. It's a contribution in the overall exports from the country. So what it basically needs is the institutional support. That is very, very essential. Institutional support in the sense that not only the support from EPCH, although you are the clients of EPCH, and EPCH is playing a vital role in providing with all the vital information related to the handicraft segment. But what other than that, what is basically required is the banking institution, the easy finance. That is very, very important for the exporters all over the country. Apart from that, there are other institutions like ECGC, which plays a vital role in enhancing their business. And how ECGC supports the Indian export industry, what's mandate, and how the payments are secured in case of unforeseen losses, that we will see in the presentation that will be given by my colleague, Mr. Vikas Deshmukh. Any queries that you have, you are free to ask at any point of time. So over to Mr. Vikas Deshmukh. Thank you so much. Hearty and warm welcome to today's session, which connects to ECGC, what ECGC, how ECGC is supporting exporters fraternity. So in coming slide, we'll see the what kind of support you are getting from ECGC, and what the various methods of payments we have, and the risk mitigation measures. And what are the risk how you are going to mitigate your risk, and the role of ECGC for in export promotion. In that way, that how you are going to secure your payment through ECGC. So, first of all, I would like to brief about ECGC, what our vision and mission are. So basically, ECGC is a export promotion body which having a vision to support export fraternity for providing by the way, providing export credit insurance and trade related services. Our mission is also that Indian export industry providing a cost-effective insurance policy, insurance and trade-related services. That is our mission. Basically, if you see in the coming slide, you'll see the organization which was set up in the year 1957.
The mandate was at that point of time, उस टाइम हमारा मैंडेट ये था कि इंडियन एक्सपोर्टर्स को कैसे हम सपोर्ट कर सकें और प्रॉफिट मेकिंग हमारा मैंडेट नहीं था और उस टाइम ये था कि इंडियन एक्सपोर्टर्स जो एक्सपोर्ट्स कर रहे हैं उनके रिस्क को कैसे प्रोटेक्ट कर सकता कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन हो जो प्रोटेक्ट कर सके उनके पेमेंट्स को कैसे प्रोटेक्ट कर सके तो वो तभी पॉसिबल था कि जब जो कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस है जो प्रीमियम रेट जिसी चार्ज करता है अपने इंश्योरेंस कवर्स पे उसको हम कोशिश यही करते हैं कि एज फार एज पॉसिबल उसको मिनिमम रखें कॉस्ट इफेक्टिव इंश्योरेंस हो तो अगर आप देखेंगे अभी इन द ईयर 2008 आल्सो वी स्लैश द पीएम रेट्स बाय 10% उसके बाद अभी 2016 में हमने अपने 17% प्रीमियम रेट्स स्लैश किए तो उसका यही एक रीज़न है कि इंडियन एक्सपोर्टर्स को ऑलरेडी जो इतने टफ मार्केट में काम करते हैं उनको कैसे हम सपोर्ट कर सकें सो एज सर टोल्ड दैट ईसीजीसी वाज एस्टैब्लिश्ड इन 1957 एंड इट्स ओन्ड बाय द गवर्नमेंट होली ओन्ड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड इट वाज एस्टैब्लिश्ड अंडर कंपनीज एक्ट governed by the board of directors. So board of directors consists of Ministry of Commerce, representative Ministry of Finance, and RBI, Exim Bank, GIC, and PO, which is, represents the exporters' interest in the ECGC board of directors. So it's also governed by since we are providing a credit insurance. So actually it's regulated by IRDA, which is the regulatory body of insurance in India. Actually we came into ECGC came into IRDA purview in 2002, although it's export promotion body, since we provide a line of credit insurance that actually it comes under purview and there is some certain regulatory requirements, so we come under IRDA in 2002. So these are the some achievements of ECGC in 2017 we got PFR award for trade finance review by the trade finance review and we also awarded ICRA got ICRA AAA rating which is the best insurance which represents the best credit claim paying ability by the any insurance. The various type of terms of payments we have in the international exports transactions. So basically the terms of payment generally decide the course of orders you are getting from the buyer. So the orders you are getting basically it's also depends on it's a very plays a crucial role for obtaining order from the buyer. Now we'll see how the terms of payment decides the procurement of order in the various markets. So these are the factors which decides your terms of payment. So first of the factor is export control regulation. So basically what does it mean that your buyer where he is located how the export country means the country regulatory framework which he the buyer is playing with. So the buyer basically where is irrespective of country the country trade regulations trade regulatory framework how the buyer this particular buyer is operating in that particular framework. So trade practices. So basically trade practices means the kind of just suppose let's say example in Europe and US European markets the credit period the generally they are asking for a credit period. So it's a very common in unlike India or Europe Asian markets generally here people prefer to do business in a cash or immediate terms of payment basis basically where you'll CAD and these kind of terms of payments are very prevalent in the Asian market. But if you look at the Asian and European market, European and US market,
the credit period is a very prevalent market transaction which takes place in a very general fashion. Actually, what happens when you do the business, जब आप काम करते हैं, business करते हैं, तो ये जो market जिससे आप जो negotiation करते हैं, जब आप market में venture करते हैं, आज आप business कर रहे हैं, let us say USA में, या European nations में, and you want to venture into the Middle East, या फिर करिए Latin American business as of date on the advanced terms of payment, right? तो वहाँ पे आप suppose you are doing the business under the advanced payment terms in USA or European nations, and you want to venture into the Middle East or Latin American countries. So not necessary, जो business आप उसके साथ कर रहे हैं, वो buyer भी ready हो जाए आपको advance देने में. So not necessary. वो आपसे कहेगा मुझे credit चाहिए. So in that perspective, when you are extending the credit, तो आपका risk बढ़ जाता है. तो आपका जब रिस्क बढ़ जाता है, बिकॉज यू आर ऑफरिंग द क्रेडिट, आप आज गुड्स भेज रहे हैं, वो बिल्स मैच्योर होंगे 90 डेज बाद, फिर पेमेंट 90 डेज बाद आएगा या नहीं आएगा, हाउ टू सिक्योर दैट पेमेंट, उसके लिए क्या कोई इंस्टीट्यूशन है जो आपके उस पेमेंट को सिक्योर कर सकता है, तो दैट इज ECGC. सो दैट विल सी इन द कमिंग स्लाइड्स. तो ट्रेड प्रैक्टिसेस का मतलब ये है कि आप आज बिजनेस कर रहे हैं पर्टिकुलर टर्म्स ऑफ पेमेंट में किसी पर्टिकुलर मार्केट में, नॉट नेसेसरी आपको दूसरी मार्केट में भी वही टर्म्स ऑफ पेमेंट में आपको काम करने को मिलेगा. आप तो बायर कहेगा नहीं, आई एम नॉट रेडी फॉर एडवांस और एलसी, आई विल प्लेस यू ऑर्डर इफ यू गिव मी द डीएस 90 और डीए 180. सो दैट इज व्हाट, बिकॉज इट्स अ बायर्स मार्केट. आप नहीं देंगे तो दूसरा कोई क्रेडिट एक्सटेंड कर देगा, दैट्स व्हाई. सर, बायर क्रेडिबिलिटी, तो बायर क्रेडिबिलिटी इज आल्सो पॉलिटिकली स्टेबल कंट्री है तो वहाँ हमेशा कम होगा कंपेयर टू. अब देखिएगा कि लैटिन अमेरिकन कंट्री, सॉरी, जो अफ्रीकन कंट्रीज हैं, यहाँ जहाँ जो जहाँ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, जैसे सपोज कीजिए कि लीबिया है, सीरिया है, इराक है, वहाँ हमेशा कॉस्ट ऑफ रिमिटेंस है भी ज़्यादा है क्योंकि वहाँ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है. फिर आप बार्गेनिंग स्ट्रेंथ, तो आप देखिए कि जितना एक्सपोर्टर जहाँ अगर सप्लायर ज़्यादा होंगे तो ऑफकोर्स आपके पास ऑप्शंस भी, बार्गेनिंग स्ट्रेंथ भी आपका कम होगा. अगर जहाँ एक्सपोर्टर सप्लायर्स कम है तो वहाँ आपका बार्गेनिंग, सपोज कि आप देखिए कि अगर मान लीजिए कि यू आर यूनिकली प्लेस्ड इन द मार्केट, आपका प्रोडक्ट यूनिक है मार्केट में, तो यू आर इन अ गुड पोजीशन टू नेगोशिएट बार्गेन विद द बायर कि आप अपने टर्म्स ऑफ पेमेंट पे या अपने टर्म्स एंड कंडीशन पे आप उनको नेगोशिएट कर सकते हैं बायर के साथ. लेकिन अगर जहाँ सप्लायर्स ज़्यादा हैं और उस तरह के मान लीजिए कि उसी तरह के बहुत सारे सप्लायर्स उसके पास ऑप्शंस हैं, तो आपके आपका जो नेगोशिएशन जो कैपेसिटी होगा आपका कम होगा. सो दीज आर द फैक्टर्स व्हिच डिसाइड योर टर्म्स ऑफ पेमेंट एट द नेगोशिएशन स्टेज विद द बायर. ये दो की प्लेयर्स हैं. जैसे जनरली क्या होता है कि कोई एक्सपोर्ट ट्रांजेक्शन में क्या क्या चीजें मतलब आती हैं, तो पहले है कि आपका एक्सपोर्टर और बायर और सेलर है, जो कि एक्सपोर्टर और इंपोर्टर, तो पहले इनके बीच में एक सेल्स कॉन्ट्रैक्ट होता है. उसके बाद आपका एक्सपोर्टर का बैंक होता है, ठीक है, और उसके बाद इंपोर्टर का बैंक होता है नॉर्मल ट्रांजेक्शन में, और उसके बाद आपका कैरियर होता है इंटरनेशनल, जो आपका शिपिंग लाइन हो गया, ठीक है. उसके बाद क्या है कि बॉर्डर, आपका दोनों तरफ के बॉर्डर्स यानी कस्टम क्लियरेंस होता है. यही यही आपका पूरे जनरल एक्सपोर्ट ट्रांजेक्शन में होता है. तो ये आपका एक नॉर्मल साइकिल है ड्यूरिंग फॉर नॉर्मल ट्रांजेक्शन साइकिल है फॉर अ नॉर्मल एक्सपोर्ट ट्रांजेक्शन. अब देखिए कि जैसे आप पहले बताया मैंने कि एक तो एक्सपोर्टर और बीच के बीच में सेल्स कॉन्ट्रैक्ट होता है,
उसके बाद क्या है कि आप डॉक्यूमेंट एक्सपोर्टर बैंक जो एक्सपोर्टर है बैंक अपने बैंक को डॉक्यूमेंट देता है और फिर उसके बाद इंपोर्टर के बैंक में जाता है आपके डॉक्यूमेंट, फिर इंपोर्टर वहां से अपने डॉक्यूमेंट रिलीज कराता है और उसके बाद वो आपका शिपमेंट इन बिटवीन आपका शिपमेंट हो जाता है। तो ये इंटरनेशनल कैरियर आपका पहले तो उसके बाद कस्टम क्लियरेंस होता है दोनों, फिर वहां से अगर आपका यहाँ बॉर्डर कस्टम क्लियरेंस होता होता है उसके बाद क्या होता है कि आपका वहाँ इंपोर्ट क्लियरेंस होता है। तो ये एक नॉर्मल आपका पूरे एक्सपोर्ट ट्रांजेक्शन पूरा एक का प्रोसीजर है और एक पूरा ये साइकिल जो डिपिक्ट करता है। अब देखिए कि आपका जो रिस्क फैक्टर्स है कैसे बढ़ता है। जैसे कंसाइनमेंट सेल आप लोगों ने सुना होगा, आई थिंक कंसाइनमेंट सेल प्रोबेबली यू ऑल अवेयर ऑफ दैट। कंसाइनमेंट सेल में क्या होता है कि आपकी खुद की सब्सिडरी होती है या फिर आपका जो ओवरसीज मार्केट में आपका एक वहां एक जेवी करते हैं एक वहां के एंटिटी के साथ ज्वाइंट वेंचर करते हैं और वो क्या करता है कि गुड्स होल्ड करता है वहां पे ओवरसीज मार्केट में और जब व्हेन द प्रोडक्ट इज रिक्वायर्ड इन दैट पर्टिकुलर मार्केट और फिर वो जो वहां के लोकल वहां बायर सेलर्स को तलाशता है उसके बाद वो गुड्स को सेल करता है व्हेन व्हेन नीड्स अराइजेस। तो इसमें क्या है कि आपका पेमेंट पूरा आपका जब सेल होगा तभी वो पेमेंट रिलीज करेगा। तो इसमें सबसे ज्यादा ट्रांजेक्शन सबसे ज्यादा रिस्क इन्वॉल्व है। ओपन अकाउंट ऐसे आपने ओपन डिलीवरी जानते हैं आप लोग कि क्या होता है ओपन डिलीवरी में कि ओपन डिलीवरी में क्या है कि आपने गुड्स दे दिया और उसके बाद आपको बायर पेमेंट करता है पहले फिर डॉक्यूमेंट्स बैंक होल्ड करेंगे अगर वो रिलीज करेगा बैंक वहां का ओवरसीज बैंक अगर वो डीपी है अदरवाइज वो केवल बिल ऑफ एक्सचेंज में अपना एंडोर्स कर देगा कि आई मेक द पेमेंट आफ्टर व्हेन इट्स बिल्स बीइंग गेट मैच्योर। तो ऑल इन ऑल इफ यू सी द रिस्क इन केस ऑफ ओपन अकाउंट इज मोर बिकॉज़ हियर द कंसाइनी इज बायर द डॉक्यूमेंट आर सेंट डायरेक्टली टू द बायर लाइक या फिर शिपमेंट आपका बाय एयर हो रहा है यहां पे एयरवे बिल बनता है एयरवे बिल जहां पे वो नॉन नेगोशिएबल है विदाउट द ओरिजिनल एयरवे बिल बायर गुड्स ले लेता है in case of bill of lading where which is titled to the goods without original bill the buyer cannot take the delivery of the goods so that is why the risk in the open account is more as compared to the collection terms in fact it's 100% not more in open yes sir correct 100% we are at the mercy of the buyer yes correct absolutely correct yes yes will see in coming so later of now it's come to letter of credit jahan jo letter of credit in letter of credit the payment the onus of the payment lies with the bank neither it's not as the opening bank behalf of buyer to isme se relatively thoda ye safer transaction hai aur advance payment mein pata hai ki advance payment mein to aapko advance payment aa gaya to fir aapka usme iski nahi bill of lading date se pehle bata jata hai to usme aapka to ye aapka jaise jaise aap jaise jaise niche ja rahe hain तो ऊपर से नीचे जा रहे हैं तो रिस्क आपका कम होते जा रहा है। तो अब देखिए जो एक्सपोर्ट इंश्योरेंस होता है दो तरह के आप डोमेन वर्टिकल में हम डिवाइड कर सकते हैं उनको। एक तो गुड्स का आपका इंश्योरेंस होता है। गुड्स का मतलब कि जो जैसे आपका जो गुड्स है अपेरेंट कंडीशंस में जाने चाहिए जो कि आपको थ्रू शिपिंग जो शिप के थ्रू आप गुड्स आप भेजते हैं तो जो ड्यूरिंग द वॉयज या फिर पायरेसी हो गया तो वो आपका आपका मैरिज इंश्योरेंस में आता है। या अगर मान लीजिए लॉस हो गया डैमेज हो गया पायरेसी हो गया या सिप डूब सिंक हो गया वो सारा चीज जो है मैरिज इंश्योरेंस कवर करता है। और दूसरा वर्टिकल आपका एक्सपोर्ट रिसीवेबल जो पैसा है जो आपने एक्सपोर्ट किया है और जो पैसा आपका आना है तो वो आपको एक्सपोर्ट रिसीवेबल जिसको बोलते हैं हम वो उसमें दो तरह के आपके रिस्क हैं। एक तो एक्सचेंज रिस्क है दूसरा है पेमेंट रिस्क। तो एक्सचेंज रिस्क आपको पता है कि जैसे आपका रुपी जैसे डॉलर अप्रिसिएट हो गया या डिप्रिसिएट हो गया तो अगर डॉलर अप्रिसिएट हो गया तो ठीक है कि आपका रिसीवेबल क्या होगा फिर तो ज़्यादा हो जाएगा ना। और अगर डॉलर डिप्रिसिएट करेगा तो फिर आपका रिसीवेबल कम आएगा। तो उसमें क्या है कि आप वो एक्सचेंज रिस्क हम कवर नहीं करते उसके लिए आपको जो बैंक्स है वो बहुत सारे फाइनेंशियल डेरिवेटिव्स हैं उनके पास
आपने आप लोगों ने सुना होगा फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, फ्यूचर और ऑप्शन स्वैप्स, ये उनके पास ये डेरिवेटिव्स हैं जो आपकी एक्सचेंज रिस्क कवर करते हैं। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में आप क्या है कि पर्टिकुलर जो जिस पर्टिकुलर डेट को आप सेलिंग पॉइंट पे आप उसको ब्लॉक कीजिए और उसी पॉइंट उसी रेट से इरेस्पेक्टिव ऑफ कि आपका करेंसी डिप्रिशिएट करता है और अप्रिशिएट करता है वो उसी रेट से आपको पैसा मिलेगा। आपको लगता है ऐसा कि फ्यूचर में आपका रुपये डिप्रिशिएट करेगा तो आप गो फॉर अ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। दूसरी आप दूसरा आते हैं दूसरा वर्टिकल है पेमेंट रिस्क। तो देखिए सर, एक्सपोर्ट्स में क्या है कि पेमेंट बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर आपका एक्सपोर्ट रिसीवेबल ही नहीं आएगा तो आपका सारा जो ड्यूटी ड्रॉबैक है और जो भी सब चीज़ें तो सब आई थिंक ये तो सेकेंडरी चीज़ है ना। फर्स्टली क्या है कि आपका पैसा जो आपने एक्सपोर्ट किया वो आना चाहिए, आपका पेमेंट आना चाहिए। तो वो बेसिकली क्रेडिट इंश्योरेंस में आता है और जो ECGC क्रेडिट जो ECGC आपको देती है जो आपका पेमेंट रिस्क कवर करती है। सर, इन केस ऑफ द डिलीवरी ऑफ द गुड्स गॉट लेट, दैट पर्टिकुलर पार्ट इज नॉट कवर्ड बाय द मरीन इंश्योरेंस, सो विल इट बी कवर्ड बाय द ECGC? व्हाई इट डिड हैपेंस फर्स्टली, मेनी फैक्टर्स आर देयर। Omnibus clause means which are beyond the control of the exporter as well as the buyer. Exactly. That we cover. That But ऐसा भी नहीं है सर कि जैसे मान लीजिए कि आपका जैसे क्रिसमस पे अगर मान लीजिए उनके पहले उसकी गुड्स की डिलीवरी होनी थी, आप क्रिसमस के बाद कर रहे हैं, ठीक है, और वो आपको टर्म्स एंड कंडीशन में सेल्स कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है जब आप जो वो आप PO साइन कर रहे हैं तो कि गुड्स शुड बी डिलीवर्ड बाई दिस पर्टिकुलर डेट, यू हैव टू टेक अ ड्यू डिलीजेंस अबाउट इट। सी अगर मान लीजिए कि क्रिसमस के पहले आप उसकी सेल होनी है और उसके उसके बाद उसको गुड्स डिलीवरी तो आपका और आपने कॉन्ट्रैक्ट में इंकॉर्पोरेट किया हुआ है बात कि आपकी ये गुड्स की डिलीवरी आपकी 25 दिसंबर के पहले होनी है। अगर उसके बाद वो वायलेशन करते हैं आप उसके बाद आप 1 जनवरी को भेज दें, The reasons for that, see, like what sir said, it is due to transshipment. Transshipment. Right, for example, a Greek vessel, Greek shipping company sailing from Bombay, they want to load the goods at Greek port in their bigger vessels. Correct. Which takes time, sometimes the goods are left back. So it's their mistake. So you will catch a shipping company or you will catch exporter, ki aapki wajah se dekho. You get the money from ECGC. Sorry? Are you getting the money from this? Whose car shipment is there? Mother vessel, they missed the mother vessel. Mother vessel is after 15 days. And you are delayed. It's a normal course. I refuse the shipment. Sir, due to mishandling related to the political conditions prevailing in that country, suppose, where the transshipment is supposed to take place. But this is due to the shipping company. That is not covered. But that is not covered. But any political situation prevailing in that country, that will be covered. और सर ने एक बात बोली कि बियॉन्ड जो आपके कंट्रोल में नहीं ऑमनिबस क्लॉज है नहीं इफ द शिपमेंट टर्म्स इज बेसिकली अ डैप सॉरी शिपमेंट टर्म्स इज डैप डैप इन द सेंस वी हैव टू डिलीवर द गुड्स फॉर पर्टिकुलर कंसाइनमेंट वे हां हां या कंडीशन इज सब कंसर्न कम कस्टम क्लियरेंस डिले एट डेस्टिनेशन पॉइंट कस्टम क्लियरेंस डिले एट द डेस्टिनेशन पॉइंट वी आर एबल टू डिलीवर द गुड्स पर्टिकुलर वे ऑन पर्टिकुलर टाइम custom clearance delay at the bias country. Bias country. Bias country, that is if it is beyond your control in the bias country. Yes, yes, it will come. Next. Now we'll see that various type of export credit risk we have in a... इस country में export हो रहा है आपका, उसमें एक तो एक है कि उसमें एक political risk factor है.
कमर्शियल रिस्क है, एक्सचेंज रिस्क है, ट्रांसफर रिस्क है और इन इकोनॉमिक रिस्क है। तो देखिए ये जो इकोनॉमिक रिस्क और पॉलिटिकल रिस्क की जो हम बात कर रहे हैं, इट विल कवर योर पॉलिटिकल रिस्क, मीन्स जो हमारा कंट्री का रिस्क है वो कंट्री का रिस्क दो कंस्टिट्यूट करता है, पॉलिटिकल रिस्क और इकोनॉमिक रिस्क, तो वो हम आपका कंट्री के रिस्क में कवर हो जाएगा। पॉलिटिकल रिस्क का मतलब ये है कंट्री में मान लीजिए वॉर हो जाती है, कुछ मिलिट्री कूप हो जाता है, या फिर बायर ने अपनी लोकल करेंसी में तो पेमेंट कर दिया है, जैसा ऑपरेट वी आर कमिंग अक्रॉस वन केस वेयर वी आर नॉट एबल टू एक्सपोर्टर इज नॉट एबल टू रियलाइज द प्रोसीड्स बिकॉज ऑफ द लैक ऑफ फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स इन दैट कंट्री फॉर डी ओवर का है। तो आईवरी कोस्ट में क्या हुआ है कि बाहर ने तो पेमेंट कर दिया है लेकिन वहाँ कंट्री के पास फॉरेक्स नहीं है, उसको ट्रांसफर डिले बोलते हैं, तो ट्रांसफर डिले कम्स ऑल्सो अंडर द पॉलिटिकल रिस्क, तो दैट वी कवर एनी वॉर मिलिट्री को ट्रांसफर डिले डाइवर्जन ऑफ वॉयज दैट कम्स अंडर द पॉलिटिकल रिस्क दैट वी कवर। नेक्स्ट इज कॉमर्शियल रिस्क दैट इज दिस व्हिच इज रजिस्टर्ड विद द बायर, जैसे बायर इंसॉल्वेंट हो जा रहा है या डिफॉल्ट करता है या गुड्स रिप्यूटेशन करता है, गुड्स नहीं उठाता है, दैट इज कम्स अंडर द कमर्शियल रिस्क, दैट इज सीजीसी आल्सो कवर। एक्सचेंज रेट जो हमने इन्होंने पहले बता दिया, जो बैंक्स का जो करेंसी का जो फ्लक्चुएशन होता है दैट इज कवर्ड बाय द बैंक। ट्रांसफर रिस्क अगेन दैट आई मेंशनड रिलेटेड टू द करेंसी। इकोनॉमिक रिस्क अगेन द कंट्री, जैसे कंट्री में मान लीजिए इन्फ्लेशन का इशू है, जीडीपी का इशू है, कंट्री ने कंसर्न करेंसी को डिवैल्यू कर दिया, दैट इज कम्स अंडर द ऑल दीस रिस्क कम्स अंडर द क्रेडिट रिस्क। अब तो एक रिस्क और आ गया सर, अब कोरोना वायरस आ गया, गवर्नमेंट टू सपोर्ट एक्सपोर्ट। अब देखिए कि ये जो ईसीए का रोल है, बहुत सारे कंट्रीज में ईसीए दोनों काम करती है। यहाँ क्या है कि ईसीए हम जो ईसीजीसी है, एक ईसीए है जो ईसीए, उसमें अभी हमारा रोल रिस्ट्रिक्टेड है टू प्रोवाइड एक्सपोर्ट क्रेडिट इंश्योरेंस कवर, क्रेडिट इंश्योरेंस कवर। व्हाइल जैसे आप देखेंगे आपने नाम सुना होगा योला हमीज का, बैंक की है, एट्रेडियस है और लॉयड्स है, ये लोग लेंडिंग भी कर रहे हैं, फाइनेंसिंग भी कर रहे हैं और इंश्योरेंस भी दे रहे हैं, बट ईसीजीसी फाइनेंसिंग में नहीं है, इट्स ओनली द इंश्योरेंस कवर। बेसिकली जो आप यू बीइंग एक्सपोर्टर, तो उसमें आपको बीइंग एक्सपोर्टर आपको दोनों चीज़ की ज़रूरत है, फाइनेंसिंग की भी ज़रूरत है और इंश्योरेंस की भी ज़रूरत है। फाइनेंसिंग की इसलिए ज़रूरत, देखिए बैक टू बैक आप देखेंगे हमारा जो अपने आगे की साइड पर देखेंगे हमारा जो बेसिकली इंश्योरेंस कवर है वो दोनों के लिए, दोनों सेगमेंट के लिए, एक्सपोर्टर्स के लिए भी है और बैंक्स के लिए है। बैंक के लिए इसलिए कि हम इंश्योरेंस कवर जब एक्सपोर्टर्स को देते हैं तो बैंक ईजी वे में फाइनेंस करते हैं। आपके पास कोई ऑर्डर आया, आप ऑर्डर जो पैकिंग क्रेडिट के लिए जब आप बैंक को अप्रोच करेंगे तो बैंक को आपसे सिक्योरिटी मांगेगा, वो एक्सेप्शन हो गया सर, हां वो एक्सेप्शन हो गया देने के लिए, हां एक्सेप्शन हो गया, करेक्ट, दैट इज दे टू गेट द इजी बैंक फाइनेंस, दैट इज दैट इज टॉकिंग अबाउट नाउ इज अ डेबिट, सॉरी हां यस इट्स कमिंग कमिंग, वो अभी अभी कैबिनेट सेक्रेटरी की मीटिंग बजट मेंशन किया है, वो हम अनाउंस कवर दे रहे हैं एक्सपोर्ट वो मैक्सिमम अब तक 80% तक कवर रहता था, 60-80% तक कवरेज रहता था, पोस्ट शिपमेंट में 80% जाता था और पोस्ट प्री शिपमेंट में 60% कवरेज रहता था। अब वो इरेस्पेक्टिव ऑफ अकाउंट रेटिंग, उस पर अकाउंट रेटिंग में भी डिपेंड करता था, लेकिन इरेस्पेक्टिव अकाउंट रेटिंग अब मतलब पूरा एक 90% कवरेज रहेगा। सर अभी नहीं, अभी अभी थोड़ा सा एक दो महीने और लगेगा, और कैबिनेट पाइप में है, थोड़ा मॉडल ऑपरेशनल फॉर्मेलिटीज बाकी है। जो आपका एक्सपोर्ट रिसीवेबल नाउ इज सिक्योर्ड बाय ईसीजीसी, तो एक तरह से आपका क्रेडिट भी, जो क्रेडिट आपका एक तो क्रेडिट इंफ्लो बढ़ता है,
ठीक है, और आपका क्रेडिट एनहांस होता है। बैंक में आपकी लिमिट मान लीजिए आज की करेंगे 10 करोड़ है, आपने बिजनेस किया तो बैंक आपके ऑन द बेसिस ऑफ द कंडक्ट ऑफ द अकाउंट वो लिमिट बढ़ा देगा, मान लीजिए 10 करोड़ है वो 15 करोड़ कर देगा। तो दैट्स बिकॉज इसी चीज इज प्रोवाइडिंग यू द इंश्योरेंस कवर टू कवर द रिस्क ऑफ नॉन पेमेंट फ्रॉम द ओवरसीज बायर। तो जो आपका अगर मान लीजिए मिसहैप भी हुआ तो आप इसी चीज से बैंक को वापस रिपे कर देंगे, अगर इसी चीज से कवर नहीं करेंगे तो बैंक आपकी फिर डिफॉल्ट आपके अगेंस्ट लगाएगा और फिर कोलैटरल डिस्पोज ऑफ करके पैसा सारा रिकवर करेगा। तो दैट इज व्हाई जो क्रेडिट एनहांसमेंट इसीलिए लिखा गया है यहाँ पे कि जब आपको एज एंड व्हेन जब आपका अकाउंट ठीक चल रहा है ओवर द पीरियड ऑफ बैंक हर एक साल लिमिट रिव्यू करता है 10 करोड़ है तो आपको 10 करोड़ करना है कि बढ़ाना है या उतने पे रखना है या रिड्यूस करना है। तो दैट इज व्हाट इट हैज बीन मेंशन support to the bank financial institution to extend adequate export finance including। तो इसी का जैसे हमने बताया कि जैसे हम banks को भी cover देते हैं तो banks को जैसे आपको please देखिए दो तरह का bank finance export finance होता है, एक participant finance होता है, postponement finance होता है। तो हम मतलब bank को हम दोनों ये में जो आपको वो आपको finance देते हैं वो cover करते हैं, pre-finance भी cover करते हैं और postponement finance भी cover करते हैं। तो अब प्रॉब्लम आपको पता होगा प्रीसिपेंट फाइनेंस और पोस्टिपेंट फाइनेंस। प्रीसिपेंट फाइनेंस में क्या होता है कि अगर कोई बायर से ऑर्डर सिक्योर करते हैं अगर फॉर्म एनसी रहता है तो यू गो टू द बैंक एंड दे विल प्रोवाइड अप टू इन प्रीसिपेंट फाइनेंस दे विल दे प्रोवाइड अप टू 80% ऑफ योर व्हाटएवर ऑर्डर वैल्यू यू हैव। और पोस्टिपेंट फाइनेंस में आपको 100% जो आपने जैसे आपने शिपमेंट कर दिया जो आप वो आपने 80% लिया जो उसके बाद आपने क्या किया कि शिपमेंट रॉ मटेरियल खरीदे और उसको फिनिश गुड में कन्वर्ट हो गया और वो आप फिर आपने शिपमेंट कर दिया तो वो जो बिल्स आपने रेज किए बायर्स पे जो शिपिंग डॉक्यूमेंट जो आपने इनवॉइस रेज किया जो वैल्यू होगा वो पूरा आप वो शिपमेंट वो बिल बैंक क्या करेगा बिल डिस्काउंट करेगा या परचेज के थ्रू आपका पूरा पैसा आपको उसी समय पैसा दे देगा। जो पैसा तो बायर से मान लीजिए लेट्स एग्जांपल कि 10-50 days के बाद आएगा या वो हो सकता है 180 days के बाद आए depends on terms of payment you have with the buyer। तो वो पैसा upfront आपको bank देती थी तो वो उसको discounting करती है या purchase करती है तो वो आपको वो ECGC cover उनको bank को cover देता है उसके लिए। Do you have any synergy between the ECG and Exim Bank in relation to financial institutions? Yeah. Sir, we are providing the insurance cover to Exim Bank in the term in name of buyer's credit. दो काम है, एक तो क्रेडिट इंश्योरेंस देना और फाइनेंस करना। एक तरह यहाँ क्या है इंडिया में एक्जिम बैंक जो है वो क्या कर रहा है वो लेंडिंग और लेंडिंग कर रहा है और जो क्रेडिट इंश्योरेंस दे रहा है वो दे रहा है ECGC। तो बेसिकली दो वर्टिकल में डिवाइडेड है आपका ECA का यहाँ रोल, एक तो है एक्जिम बैंक है दूसरा रोल है आपका ECGC। प्रमोशन ऑफ प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट जैसे अभी बात हो रही थी कि जो हम ECGC प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट भी आपको कवर करता है जो प्रोजेक्ट एक्सपोर्टर्स हैं जैसे कल्पतरु है, गेल है और आपका LND है जो अपने ओवरसीज कंट्रीज में प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं जैसे ट्रांसमिशन लाइन बनानी है, कोई पावर प्लांट बनाना है या फिर कोई रेलवे ट्रैक बनाना है, तो इस तरह के जो प्रोजेक्ट्स करते हैं तो उसमें भी हम इंश्योरेंस कवर उन प्रोजेक्ट एक्सपोर्टर्स को देते हैं। उसका क्या चार्जेस है आपका? सर उसका कोई प्रीमियम चार्ज फिक्स नहीं है क्योंकि उसमें बहुत सारे अगर हमारे जो अभी शॉर्ट टर्म एक्सपोर्ट्स में जैसे जो हम इंश्योरेंस कवर प्रोवाइड करते हैं टू द एक्सपोर्टर्स ऑफ गारमेंट हैंडीक्राफ्ट जेम्स एंड ज्वेलरी इलेक्ट्रॉनिक गुड्स उसमें हमारा प्रीमियम शेड्यूल है कि DA90 पे इतना रेट है USA का, लेकिन हमारा प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट में कोई प्रीमियम रेट फिक्स नहीं है। द रीज़न बिहाइंड दैट उसमें बहुत सारे परमुटेशन कॉम्बिनेशन है कि फंडेड है प्रोजेक्ट की नहीं है, बैक बाय लेटर ऑफ क्रेडिट है कि नहीं, स्टैंड बाय लेटर ऑफ क्रेडिट है कि नहीं है, तो प्रोजेक्ट कितने पीरियड का है, मॉरेटोरियम पीरियड कितने का है, तो देयर आर लॉट ऑफ परमुटेशन कॉम्बिनेशन, कितना सप्लाई पोर्शन है, कितना सर्विसेज पोर्शन है, क्या फिर डेफर्ड क्रेडिट है, तो बहुत सारी बातें। तो उसका प्रीमियम रेट हम एक कैलकुलेट करते हैं, उसका एक मैनुअल प्रोसीजर है, उसमें जब आप बेसिक इंफॉर्मेशन फॉर्मेटिक है उसको जब आप भर के डिटेल देंगे तो वी कैलकुलेट द प्रीमियम रेट। लेकिन मिनिमम तो फीस रखी गई है,
मिनिमम कोई मिनिमम प्रोसेसिंग चार्ज का कितना है वो उसका 5000 क्योंकि कई लोग कहते हैं बिल्कुल बहुत छोटा डिसएडवांटेज बस कोई भी हमने करना है 5000 भी देना पड़ता है नहीं दैट इज अ प्रोसेसिंग चार्ज प्रोसेसिंग चार्ज वो प्रीमियम रेट अलग व्हाट अबाउट द चार्जेस फॉर एक्सपोर्ट ऑफ डेटा वी लुक इन वी लुक इन कमिंग टाइम फिर नेक्स्ट हमारा प्रोजेक्ट ओवरसीज इन्वेस्टमेंट में भी हमारे कवर है अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं अपने किसी बाहर कोई मान लीजिए प्रोजेक्ट है उसमें अपनी ही एक आपकी जो सब्सिडियरी है उसमें कोई जेवी है मान लीजिए जॉइंट वेंचर उस पर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो दैट ऑफ दी ऑल्सो प्रोवाइड द इंश्योरेंस कवर अगर मान लीजिए कोई कंट्री में प्रॉब्लम आ जाती है उसमें आप इन्वेस्टमेंट आपका पैसा नहीं आता आप तो फिर इन कर नहीं पाए बर्नी यूनियन क्या है कि बर्नी यूनियन क्या है कि इट्स अ बॉडी ऑफ ऑल ओवर ऑन वर्ल्ड बेसिस वी हैविंग अ बर्नी यूनियन इन व्हिच क्या इंटरनेशनल क्रेडिट इन्वेस्टमेंट इंश्योरेंस जितने भी वर्ल्ड में इंश्योरेंस कंपनीज हैं उनका एक ग्रुप है वहाँ पे एक ये ऐसा ये इसलिए बनाया गया है कि वर्ल्ड में सबकी क्या क्या ट्रेड प्रैक्टिसेस हैं और किस तरह से क्या इसका क्या प्रीमियम रेट है वो किस तरह से फंडिंग करता है उसका वो क्या कवर कर रहा है क्या नहीं कर रहा है तो वो एक पीरियोडिकली हर एक साल हमारी एक मीटिंग होती है इसमें ECGC भी पार्टिसिपेट करता है और बाहर इंफॉर्मेशन भी उसमें शेयर होता है अक्रॉस द कंट्री इट इज सेम दी बर्न कन्वेंशन ऑफ बर्न यूनियन सॉरी ये बर्न कन्वेंशन ऑफ बर्न यूनियन सेम थी नहीं वो बड़ा डिफरेंट है अच्छा रोल ऑफ ECGC क्या है एक्सटेंड क्रेडिट इंश्योरेंस कवर टू एक्सपोर्ट एक्सपोर्टर्स अगेंस्ट क्रेडिट लॉसेस इन एक्सपोर्ट्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज जैसे हमने अभी बताया कि वी प्रोवाइड क्रेडिट इंश्योरेंस कवर टू द एक्सपोर्टर्स ऑन अकाउंट ऑफ क्रेडिट लॉसेस अगर मान लीजिए कि आपका पेमेंट नहीं आया तो ये गुड्स एंड सर्विसेज दोनों के लिए है ऐसा नहीं है कि सिर्फ गुड्स के लिए ही दे रहे हैं सर्विसेज के लिए भी एप्लीकेबल वी आर एक्सपोर्टिंग इन अ सर्विसेज वी आल्सो प्रोवाइडिंग कवर्स टू देम Issues a credit insurance cover to banks and financial institutions to enable them extend better financial facilities to exporters. As I mentioned earlier, that we provide a export insurance covers to the banks who are financing at stage of pre-shipment finance or post-shipment finance. So pre-shipment, as I mentioned earlier, that a pre-shipment finance for meant for procuring if you got order from a buyer, confirm order. Or it's backed by LC, or either it's backed by LC. The bank is going to be financed up at 80% in that case. And at the stage of post-shipment finance, when you have shipped the goods and tendered the bills to the bank, then at that point of time, they will cover your entire. They will finance your entire invoice bill. The third is, जैसे हमने अभी हमने बताया कि provides medium and long terms cover to project exports. On deferred credits. जैसा सर ये जो पहला दो लाइन ये है शॉर्ट टर्म्स के लिए जो तो पहले दो हमने भी बताया ये शॉर्ट टर्म एक्सपोर्ट्स में आता है इन विच द क्रेडिट पीरियड यू आर गोइंग टू एक्सटेंड टू द बायर इज अ मैक्सिमम अलाउड इन 270 डेज व्हाइल इन दिस पर्टिकुलर थर्ड मीडियम लॉक्स एक्सपोर्ट मीडियम एंड लॉक कवर्स इसमें क्या है कि आपका 10 से 15 साल भी करेक्ट सर 15 साल भी आपका क्रेडिट पीरियड है 15 साल 15 years तक that what ECGC is covering up to 15 years जो deferred credit है अगर आपने credit दिया तो 15 साल तक का कि 15 साल तक payment आएगा तो that we cover project exports में अच्छा अभी provide overseas investment insurance वो अगर आप जो investment insurance कर रहे हैं that we also cover that investment should be in the form of either equity or loans ECGC जो लाइन ऑफ बिजनेस है आप उसको डिवाइड कर सकते हैं कि आपका क्रेडिट इंश्योरेंस कवर जैसे शॉर्ट टर्म एंड मीडियम जैसे शॉर्ट टर्म में जो हम लोग आपको एक्सपोर्टर्स को जो कवर्स देते हैं वो शॉर्ट टर्म क्रेडिट में आता है शॉर्ट जिसमें क्या है कि 270 दिन के अंदर आपका पेमेंट आता है MLT जैसे अभी हमने पिछले स्लाइड में बताया कि मीडियम एंड लॉन्ग टर्म क्रेडिट में जो प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट में होता है वो 15 साल तक का कवर रहता है जिसमें आपका 15 साल तक का क्रेडिट वो जो पेमेंट साइकिल होता है 15 साल तक रहता है वो उसमें हम कवर करते हैं आपका वो मैनेजिंग NEIA कवर्स जो भी प्रोजेक्ट्स एक्सपोर्ट्स एक्चुअली क्या है कि देखिए ऐसा था कि 2006 में
इस चीज की रिक्वायरमेंट थी कि जो प्रोजेक्ट एक्सपोर्टर्स हैं उनको क्योंकि दे आर हाई वैल्यू प्रोजेक्ट्स, जैसे अगर आप शिपमेंट जो शॉर्ट टर्म में होता है वो 1 करोड़ का शिपमेंट हुआ, मैक्सिमम 2 करोड़ का या 3 करोड़ का या मैक्सिमम 5 करोड़ का, रेयरेस्ट ऑफ द रेयर केस में कोई ऐसा होता है सिंगल शिपमेंट ये 10 करोड़ का होता हो या उससे ज्यादा वैल्यू का। तो ये NEIA इज बेसिकली नेशनल एक्सपोर्ट इंश्योरेंस अकाउंट विच वॉज सेटअप इन द ईयर 2006 टू प्रमोट द प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट्स फ्रॉम इंडिया और वेयर द ECGC हैज गॉट अंडरराइटिंग कंस्ट्रेंट्स, जहाँ पे हमारी क्योंकि हमारी भी बुक्स है, हम जो हमारी नेटवर्थ है उस बेसिस पे हम जो है एक एक्सपोजर लेते हैं, एक्सपोर्टर हो चाहे बायर, ऐसा नहीं कि हम 500 करोड़ का एक्सपोजर ले रहे हैं। तो अगर 500 करोड़ की रिक्वायरमेंट है मान लीजिए किसी प्रोजेक्ट एक्सपोर्टर की, कोई प्रोजेक्ट कर रहा है उसको कॉन्ट्रैक्ट मिला 500 करोड़ का, तो उस 500 करोड़ का वेदर ECGC विल अंडरराइट दैट रिस्क, हियर इज द क्वेश्चन। तो अर्लियर प्रायर टू 2006 ECGC सेड नो, वी कैनॉट अंडरराइट द रिस्क ऑफ 500 करोड़। सो In order to overcome from this difficult situation, the government of India in the year 2006 established this National Export Insurance Account to so as to promote the project exports from India or where ECGC has got underwriting constraints or where ECGC is unable to get the reinsurance. Reinsurance क्या होता है? Reinsurance is nothing but insurance of insurance. हम भी जो आपको insurance cover दे रहे हैं, हम भी अपना backup रख रहे हैं कि हमें कल को आपसे हाई वैल्यू क्लेम दिया तो एक सर्टेन पोर्शन हमें भी कोई इंश्योरेंस कंपनी इंडेमनिफाई कर दे, हम पूरा अपने बुक्स में नहीं लेते हैं। तो वो चीज है। तो जहां पे हाई वैल्यू प्रोजेक्ट्स हैं, जहां पे ECGC अंडरराइट नहीं कर सकता और डिफॉल्ट हुआ, जैसे आपको मैं बताऊं लास्ट ईयर हमने आई वॉज इन बॉम्बे जस्ट प्रायर टू दिस जुलाई 2019, तो आई वॉज वर्किंग इन द प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट ब्रांच, तो वहां पे हमने जिम्बाब्वे में जब सॉवरेन गारंटी इन्वोक हुई थी वो 357 करोड़ का क्लेम दिया है, वो दैट कवर वॉज इशूड बाय दिस NEIA ट्रस्ट, NEIA ट्रस्ट ने ही कवर इशू किया था एक्सिम बैंक को एंड वी आर द एडमिनिस्ट्रेटर ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट। तो उसमें वो पैसा 357 करोड़ का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से एक्सिम बैंक को गया था, वहां सॉवरेन गारंटी जिम्बाब्वे की इन्वोक एक्सिम बैंक ने, तो वो पैसा जब दिया तो इट्स बेसिकली क्योंकि वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हमें सपोर्ट है, अगर नहीं होता तो वो हमारे बुक्स में आ जाता। तो दैट इज व्हाट इसका पर्पस यही था कि गवर्नमेंट इंडिया से प्रोजेक्ट स्पोर्ट्स को प्रमोट किया जा सके। जो बड़े अमाउंट के प्रोजेक्ट्स हुए हैं वो उसमें NEIA में कवर होता है। सिमिलरली ओवरसीज इन्वेस्टमेंट इंश्योरेंस कवर दैट इज आल्सो द पार्ट ऑफ द प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट्स। जितनी भी हमारे बायर हैं, कुछ 3-4 लाख बायर हैं हमारे, 3.5 लाख अप्रोक्सीमेटली इन अवर, तो कुछ एक्टिव हैं कुछ इनएक्टिव, जो इनएक्टिव है उनको रूल्ड आउट, जो एक्टिव हैं उसमें से कुछ बीसेल में है, बीसेल मतलब बायर स्पेसिफिक अप्रूवल लिस्ट विच आर इन द एडवर्स लिस्ट ऑफ ECGC, जहाँ पे हमने या तो क्लेम दिया है या जहाँ पे वो उनका बिजनेस नहीं ठीक चला है, ठीक है, तो वैसे केसेस में हम उस पर फर्दर एक्सपोजर नहीं लेते। जैसे मान लीजिए आपको ऑर्डर मिला उसी बायर से और उसी बायर ने इनको डिफॉल्ट किया हुआ है, इनको हमने क्लेम दिया हुआ है, तो हम आप पे एक्सपोजर कैसे लेंगे? नहीं तो वो पहले रिकवर अमाउंट रिकवर भी दो, वो अमाउंट रिकवर भी दो उनका उस बायर से, देन ओनली है ना, देन ओनली वी कैन। Perfect. I agree with you, sir. What happens? We have designated underwriting department in Bombay. I had worked over there from 2013 to 15. So what basically they do, in our underwriting department, we have around 14 to 15 empaneled agencies. Just like you have named now, Dun & Bradstreet. Dun & Bradstreet. Hai na? Meera. Opmeera, Opas, Redon,
तमाम MNS, UCS, ये सारे हमारे एम्पैनलमेंट में हैं और अलग अलग कंट्रीज से जहाँ पे उनका बेस स्ट्रॉन्ग है, जैसे US में जनरल इलेक्ट्रिक का है, यूरोपियन नेशंस में ग्रेडॉन का है और अफ्रीकन नेशन में MNS का या UCS का है, तो वो एजेंसीज उस बायर को जा हमने अप्रोच करेंगे इस इंश्योरेंस इस बायर के ऊपर आप हमें कवर दे दीजिए, हम लोग क्या करेंगे आपकी जो आपने जो डिटेल्स हमसे शेयर किए हैं हम अपनी एजेंसी को देंगे, एजेंसी उनको ट्रेस आउट करेगी. तरीका है तो तरीका ये है जब आप निगोशिएट कर रहे हैं जिस बायर्स के साथ एट द टाइम ऑफ निगोशिएशन यू कैन अप्रोच ECGC एंड यू कैन अप्लाई फॉर द इंश्योरेंस कवर वेल इन एडवांस सो दैट बिफोर फाइनलाइजिंग द ऑर्डर we can tell you whether we are in a position to provide the insurance cover or not. For example, we are participating in a fair in Europe. The buyer gives an order for $5,000 of bags. And he wants the delivery after 2.5 weeks for the Good Friday sales. So the delivery time has started since we have signed the day we have signed the contract. Not 1 month. It is 7 to sir. I tell you. It's not like that. No. It's not like that. It is 7 to 10 working days usually. But what happens in many times it happens that on the basis of the information shared by exporter, we are not able to trace out the buyer. So what do we ask the exporters, our customers, that kindly provide some additional information like phone number, mobile number, email, etc. या उनका रजिस्ट्रेशन नंबर तो जिससे हम उनको ट्रेस आउट कर सके. बिकॉज़ इट्स वेरी यू नो द साउंड ट्रैक प्रैक्टिस है वंस वी ट्राइड दिस डंकन एंड दैट कंपनी डन एंड ट्राइड आफ्टर 1 मंथ वी गॉट द नो सर वी यू आपको शिपमेंट टाइम सर जस्ट गिव मी 1 मिनट यू सी यू व्हेन एज आई सेड मेंशन दैट एट न्यूक्लियर स्टेशन एट यू आर सेइंग यू योरसेल्फ सेइंग दैट यू द बायर इज गिविंग यू स्टैंडिंग यू 2.5 months राइट सो यू जस्ट give me 10 at least 7 to 10 working days means maximum give us 20 days 2 weeks that's fine that will so that we should include this ECGC information 2 weeks in the delivery date exactly. Without you, the buyer. you can yeah not a problem safe. correct okay Indian exporter sorry I'm saying here every we have got a habit of saying yes they say okay we have accepted yes I made a delivery 15 din ECG pe laga diye to 15 din chale gaye to shipment heading card mein sara time change ji I understand sahi to lekin sir bas aap jis registration ka aapka final ho gaya uske baad aap ECG se ko approach kijiye I suggest why don't you make this system that we should not accept any order any no Indian exporter should accept any order without any advance because you don't know about the वो तो यूनानिमस डिसीजन होना customer. They said that there are 50 stores in Australia. But did you send the papers through bank or directly? No, directly. That is what I am saying, sir. Directly. Yes. So you are saying that you should must take some advance, sir. Advance also 30% of the money. Sir, on the contrary, there are many exporters, they are impression and they are carrying this business in that way only. Despite that, we are constantly advising them not to export or not to this kind of transaction and not to do this kind of transaction. What they are doing it, they are saying that we are getting a 30% advance and 70% we have enough margin. I have seen that some of them, we have enough margin
that we can even if in case of non-payment a default by the buyer, we can because we are having a 30% and we have enough margin, even if he doesn't pay, that it doesn't matter. Like asking us to guide this fellow to take, because they have already financed them, so they are under their obligation, they have to take cover from ECGC. Because they will, until unless they will not take cover from ECGC, their bank is not going to finance it, or neither their regulatory the regulatory guidelines they are going to finance. This is basically my purpose of attending this session was, you know, that one thing this has happened now, I am writing to the buyer, all he's writing to me is, you know, dear Dipen, I am very sorry, apologies, there have been bushfires in Australia, we have having no sales, we will give you money. Thousand and one excuses. सर आई टेल यू मोस्ट कभी हमें एक वे आउट निकालते हैं, हम आते हैं उस पर, जब अगर आपने हमसे पॉलिसी ली होती तो उसका थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ता, वो कैसे हम बताएंगे आप. So this is my main purpose of coming here to know exactly how, you know, I can take this policy. The rule of life is that we can only move forward. Sir, देखिए पहली बात है कि आप तो बहुत बड़ा एक वो कर रहे हैं, पहली बात है it is never advisable, even regulatory framework doesn't allow you, if you are not, you are not a status of exporters, then you are sending a directory document. It is an offense. Actually you are doing an offense. Offense in the sense means actually Reserve Bank of India ke jab maine abhi bola tha ki status holder yes directly you are sending directly, even the DGFT, which is a supreme body for framing the rules of the export. See, it is, you are not allowed to send that. These days it's risky now. You are mercy to the, you are mercy of the bank and RBI. Or if maybe it further suppose that payment doesn't come, it also you land in a trouble. Well, मैंने देखा सर, मैं बता रहा हूँ, मैं जम्मू कश्मीर में था, अभी मैं इसके पहले श्रीनगर में था, तो मैं बताता था, मैं जानता हूँ कि वहाँ ऐसे ही हुआ और लोगों के पैसे नहीं आए, लोगों को पता है वो, अगर जे एन टी के कोई होंगे तो जो बहुत बड़े एक्सपोर्टर्स हैं, दे लैंड इन ईडी एनफोर्समेंट डायरेक्टर इंक्वायरी, बिकॉज उनका पैसा नहीं आया, उनको लगता था कि वो पैसा दूसरे रूट से आ रहा है, ठीक है, और उन्होंने डायरेक्टली डॉक्यूमेंट, उनके पास कोई प्रूफ नहीं है कि व्हाट देयर रिकॉर्ड्स हैव टेकन. देखिए क्या है ना, ये जो आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं बेसिकली है तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स, ये कंट्री का पैसा है ना, अब वो दूसरे चैनल से आएगा तो ट्रैक कैसे रखा जाएगा, ये किसके लिए हवाला है या क्या है, किसके लिए रेमिटेंस आया है, पता कैसे चलेगा, ये चक्कर है. इसलिए रिजर्व बैंक इज वेरी पर्टिकुलर ऑन दैट. $25,000 का अगर है इनवॉइस तो आप भेज सकते हैं. अभी हो, अभी आपके एक्सपीरियंस ना कवर द ओपन इन केस नाउन स्टेटस ऑर्डर यू गोइंग टू करेक्ट. नहीं, उसके बाद क्या है कि अगर बैंक उस चीज को रेगुलराइज करता है, ठीक है, या फिर आरबीआई उसको रेगुलराइज करता है अपने बुक ऑफ अकाउंट, देन विल कवर. सो दैट द ईसीजी विल ओनली एक्सेप्ट द कॉन्ट्रैक्ट विद एन एक्सपोर्टर इफ द ऑर्डर इज ऑन डीपी और डीएसी DA और DA 60 DA. ओपन अकाउंट, ओपन अकाउंट भी कवर करते हैं, स्टेटस होल्डर का कवर करते हैं. नॉन रिस्की का मतलब ये नहीं कि हम नहीं कवर करेंगे, स्टेटस होल्डर का कवर करेंगे, नॉन स्टेटस होल्डर प्रीमियम ज्यादा होगी. नहीं, कोई प्रीमियम नहीं, वो DA और DP का एक ओपन ओएम का एक ही प्रीमियम कवर नहीं करें. अगर उसको जैसे उन्होंने कहा कि ये रेगुलराइज करता है बैंक, देन वी कवर. सबसे बड़ी बात है सर कि रेगुलेटरी फ्रेमवर्क जो है कंट्री का आपको अलाउ नहीं करता. सर आप क्या करिए मैं बताऊं, अगर आपको भेजना, आप यू टेक द प्रायर परमिशन फ्रॉम योर बैंक इन राइटिंग टू अलाउ यू टू सेंड द डॉक्यूमेंट डायरेक्टली टू द बैंक. No, I don't want to follow that. That's what I said. We can only move forward. So it's always advisable and better to route the document to bank. देखिए क्या होता है, मैं बताऊँ डिफरेंस क्या है.
डिफरेंस क्या है, जब आप डॉक्यूमेंट बैंक टू बैंक रूट करते हैं तो आपके बैंक के पास एक टूल है टू सेंड टू कम्युनिकेट विद बायर्स बैंक, वो एक स्विफ्ट मैसेज भेजता है जब पेमेंट नहीं आता है ना, आप एडवाइस करेंगे मेरा पेमेंट नहीं है तो योर बैंक विल ऑन योर बिहाफ योर बैंक विल राइट टू ओवरसीज बैंक दिस बिल हैज गॉट मैच्योर्ड काइंडली लेट अस नो द स्टेटस ऑफ पेमेंट, तो वहां से उसका वो बैंक लिखेगा कि जब उसको इंटीमेट करेगा वहां का बैंक ओवरसीज बैंक अपने बायर को कि तुम्हारा बिल मैच्योर हो गया पेमेंट करो, तो ही विल एदर बायर विल से आई डोंट हैव फंड फॉर दैट आई एम इन फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट, या उसको रिप्लाई नहीं करेगा या कहेगा मैं इंसॉल्वेंट हो गया हूं, तो सेम इंफॉर्मेशन विल बी प्रोवाइडेड बाय दैट बैंक टू योर बैंक that will suffice in settlement of the claim. No, the documents are sent on a DP basis, that too on a side basis. The documents sir, DP pure DP transaction तभी होता है जब document जो shipment first and foremost by sea जाता है और documents are routed from your bank to buyer's bank. Otherwise, अगर shipment by air चला गया, even when the documents are sent by your bank to buyer's bank, it's not DP transaction. तो वो उसमें एयर पे भी मिलता है ना, तो उसमें बाहर माल ले गुड्स ले लेगा, एयर बोल नोटिस गुड्स रखती नहीं है अपने पास, वो डिलीवर कर देंगे ऑन द बेसिस ऑफ जस्ट इंडेमनिटी जो कुछ भी था, इसीलिए कवर एयर शिप वी कवर बट दैट इज नॉट ट्रीटेड एज अ डीबी टर्म, इट इज ओपन अकाउंट ओडी टर्म्स ओपन डिलीवरी टर्म्स क्या होता है अगर आप हमसे पॉलिसी अगर आप लेते हैं हमसे फॉर एग्जाम्पल इन केस ऑफ नॉन पेमेंट होगा तो आप क्या करेंगे, हमें रिपोर्ट करेंगे और उसके बाद फाइनली क्लेम के लिए आएंगे, जब रिपोर्ट ऑफ डिफॉल्ट करेंगे और क्लेम लॉन्च करने से पहले हम आपको फर्दर कोर्स ऑफ एक्शन बोलेंगे कि आपको क्या क्या करना है, एम्बेसी को लिखना है और एक डेट कलेक्शन एजेंसी के साथ एग्रीमेंट साइन करना है, तो वो क्या करती हैं बेसिकली सक्सेस फी बेसिस के ऊपर काम करती हैं, जैसे आपका मान लीजिए 10 लाख का शिपमेंट है उसका पैसा नहीं आया तो 10 लाख का आप एक एग्रीमेंट साइन होगा बिटवीन यू एंड DCA डेट कलेक्शन एजेंसी, वो क्या कहेंगे अगर मैंने पैसा रिकवर किया तो मैं 20-25% आपसे लूंगा अदरवाइज आई विल नॉट चार्ज एनी फी, तो वो प्रेशराइज करती है बायर को कि तुमने इसका पेमेंट क्यों नहीं, उनके वर्ल्ड वाइड उनका सब नेटवर्किंग रहती है तो वो प्रेशराइज करता है इसका पेमेंट क्यों नहीं किया, तो जब मेनी टाइम्स इट एवर एक्सपीरियंस कि पेमेंट आ जाता है और जब आ जाता है तो जैसे मान लीजिए या तो पूरा पेमेंट आएगा कुछ नहीं आएगा या पार्ट पेमेंट आएगा आपका करेक्ट, तो 10 लाख में अगर पूरा आ गया तो 2 लाख दे विल चार्ज एंड फॉर 2 लाख 8 लाख आपको दे देगा 2 लाख को चार्ज करेगा 2 लाख के ऊपर आप हमसे क्लेम ले लीजिए वो भी पैसा हम इसी किसी दे बताते हैं सर, देखिए क्वालिटी का कोई पैरामीटर नहीं होता है, वो डिपेंड करता है क्वालिटी डिस्प्यूट कब उसने रेज किया अपॉन रिसीविंग द शिपमेंट या एज एंड व्हेन जब उसका ड्यू डेट आ गया, अगर ड्यू डेट आ गया तो दैट मीन्स इट हैज गॉट ही हैज गॉट मैलिफाइड इंटेंशन, सो वो हम ऑन केस टू केस बेसिस पे दे देते हैं, अदरवाइज क्वालिटी के केस में क्या होता है कि एक्सपोर्टर हैज टू ऑब्टेन डिक्री इन हिज फेवर इन द बायर्स कंट्री, हाँ जजमेंट लेना पड़ेगा वहाँ पे, और अगर उसने पहले अपॉन रिसीविंग द शिपमेंट कह दिया आपकी गुड्स नहीं ठीक हैं तो बॉल इज इन योर कोर्ट, आपको बोलना पड़ेगा कि आप करना क्या, अगर आपका आइडियली करना ये चाहिए कि गुड्स को आप पहले थर्ड पार्टी से इंस्पेक्ट करा लीजिए, तो कई एजेंसीज होती हैं लाइक ब्यूरो वेरिटास एंड ऑल, तो वो लोग इंस्पेक्ट करती हैं दैट इज विद द कंसेंट ऑफ बिटवीन यू एंड द बायर, देन यू कैन मेक इट। सो ये बिजनेस प्रोफाइल ACGC का जैसे पहले ही हम बता चुके हैं कि हम दो तरह के कवर देते हैं, एक एक्सपोर्टर्स को कवर देते हैं और एक बैंक को कवर देते हैं, एक्सपोर्टर्स को कवर जो देते हैं हम शॉर्ट टर्म्स और मीडियम लॉन्ग टर्म में देते हैं और बैंक्स को भी हम शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में कवर देते हैं, उसमें आपको दैट इज अ फॉर्म इन पॉलिसी वी आर इशूज कवरिंग पॉलिसी फॉर शॉर्ट टर्म बेसिस in which the payment has to become within 20 days
एंड प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट एमएलटी जो बताते हैं बताया हम उस एमएलटी में भी कवर देते हैं और बैंक्स को भी हम ये देते हैं बीसी कवर प्री शिपमेंट कवर और पोस्ट शिपमेंट कवर देते हैं और नॉन फंड बेस्ड कवर देते हैं जैसे आपका गारंटी बैंक गारंटी होती है। ये प्रोडक्ट ऑफ ईसीजीसी ये है आपका फिर ये फर्दर दो फर्दर हम इसको डिवाइड करेंगे शॉर्ट टर्म में जैसे आपका शॉर्ट टर्म 270 डेज के अंदर पैसा हाँ और जिसमें ये आपके इसमें ये सारे पॉलिसी एससीआर है एसीपी है वो हम कमिंग स्लाइड्स में देखेंगे कि इनके फीचर्स क्या हैं फिर मीडियम मीडियम लॉन्ग टर्म में जो आपके स्पेसिफिक कॉन्ट्रैक्ट दीज आर द प्रोडक्ट ऑफ मीडियम लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट बैंक्स के लिए है ईसीआईबी कवर हम शॉर्ट टर्म एंड मीडियम लॉन्ग टर्म को देखते हैं देते हैं मीडियम लॉन्ग टर्म जो फाइनेंस होता है उसमें फंड बेस और नॉन फंड बेस में इसमें होल्ड टर्नओवर वो बैंकिंग क्रेडिट के लिए देते हैं और सिक्योरिटी कवर जो नॉन फंड उसमें बेसिकली गारंटी हम कवर करते हैं। ईसीआईबी कवर क्या है इसे बैंक्स को जो कवर बैंक्स को हम एक्सपोर्ट क्रेडिट इंश्योरेंस फॉर बैंक्स रिस्क कवर्ड बाई देखिए जैसे हमने अभी डिस्कस पहले डिस्कस भी कर लिया कि पॉलिसी में हम बेसिकली दो तरह के जो रिस्क कवर करते हैं एक तो है कमर्शियल रिस्क और दूसरा है पॉलिटिकल रिस्क। तो कमर्शियल रिस्क में क्या है वो कमर्शियल रिस्क वो है बायर का रिस्क और बैंक का रिस्क अगर एलसी ट्रांजेक्शन है तो बैंक का रिस्क होगा और अगर आपका नॉन एलसी ट्रांजेक्शन है तो बायर का रिस्क है। उसमें बेसिकली हम क्या कवर करते हैं इंसॉल्वेंसी बायर का अगर इंसॉल्वेंट हो गया तो वो कवर होगा प्रोटेक्टेड डिफॉल्ट एक्सपोर्ट रिपुटेशन रिपुटेशन का मतलब नॉन एक्सेप्टेंस बाय द बायर। तो अगर मान लीजिए कि आपने शिपमेंट कर दिया और गुड्स बायर ने गुड्स लेने से इनकार कर दिया तो वो भी कवर होगा और बैंक्स एलसी ट्रांजेक्शन है तो इंसॉल्वेंसी ऑफ एलसी ओपनिंग बैंक वो और प्रोटेक्टेड डिफॉल्ट बाय द एलसी ओपनिंग। पॉलिटिकल रिस्क में हमने बताया कि जैसे वार हो गया सिविल वार हो गया सैंक्शंस हो गए वो भी कवर होता है इंपोर्ट रेस्ट्रिक्शंस हो गया इंपोर्ट रेस्ट्रिक्शंस का मतलब क्या हुआ कि मान लीजिए कि किसी पर्टिकुलर कंट्री में कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए वो इंपोर्ट बंद कर दिया गया बैन कर दिया गया तो अगर उसमें शिपमेंट इन बिटवीन सब यस यस करेक्ट सो इन बिटवीन दैट गवर्नमेंट कंट्री रेगुलेटरी फ्रेमवर्क हैज चेंज बेसिकली इंपोर्ट लाइसेंस रेस्ट्रिक्शंस और दैट पर्टिकुलर कमोडिटी रिस्ट्रिक्ट कमोडिटी इंपोर्ट वाज बैंड इन दैट पर्टिकुलर कंट्री सो इट विल कवर। ट्रांसफर डिले ऑलरेडी वी हैव एक्सप्लेन दैट एक्चुअली द कंट्री हैविंग अ फॉरेक्स रिजर्व इशू मींस द इफ बायर हैज मेड पेमेंट इन द लोकल करेंसी बट द कंट्री सेंट्रल बैंक डजंट हैव इनफ फॉरेक्स रिजर्व टू कन्वर्ट दैट लोकल करेंसी इनटू यूएस डॉलर और योर डिनोमिनेशन ऑफ एक्सपोर्ट्स सो दैट दैट आल्सो कवर इन अ पॉलिटिकल रिस्क। Diversion of voyage, जैसे we told that actually suppose that so your route suppose your shipment is going to Kazakhstan and there is a war in between or the sea route was restricted to not going to the shipment is going to definitely shipment is going to Iran and due to some reason or war at whatever reasons the shipment is not allowed to go by Iran. So there will be definitely a change in the voyage. So if that for that due to that reason your shipments got affected or extra amount you have to incur for transaction then that also covers by EC. Then last is overseas investment. जैसे हमने आप पहले बता चुके थे OIC के बारे में कि आप overseas investment करते हैं तो वो भी कवर वो on account of एक्सपोर्टर्स अगर एक्सपोर्टर्स डिफॉल्ट करते हैं जो बैंक ने मान लीजिए सपोज यू हैव टेक इन पीसी फ्रॉम बैंक राइट एंड योर ऑर्डर गेट कैंसिल ठीक है सो डेफिनेटली योर ऑर्डर गोइंग टू बी नॉट एक्सक्यूटेड सो आपने आपका जो बना लिया आपने वो रॉ मटेरियल वगैरह सब फिनिश गुड लेकिन आपका ऑर्डर ही कैंसिल हो गया तो आपने डेफिनेटली क्या करेंगे तो उसमें आपको तो बैंक फिर आपसे कवर करेगा तो उस केस में अगर मान लीजिए आप नहीं कर पाते हैं तो वो आपको इसी किसी कवर रहता है उनको नो दैट व्हाट रिस्क वी आर नॉट कवर्ड वी आर नॉट कवरिंग बेसिकली देयर आर मेनी पीपल हैविंग इंप्रेशन दैट ऑल थिंग्स आर गोइंग टू बी कवर इन दैट पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन और वी आर प्रोवाइडिंग द इंश्योरेंस कवर्स टू द एक्सपोर्टर्स सो देयर आर रिस्क व्हिच आर नॉट कवर्ड बाय द ईसीजीसी।
commercial dispute or counterclaims. जैसे आप at the time of negotiation आप perform invoice और purchase order में उसमें there are certain condition has to be incorporated. You definitely there are many condition used to be incorporated by the buyer or with the consent of exporter. जैसे कि ये goods specification mention रहते हैं कि इस particular इस specification में goods आने चाहिए. डिलीवरी डेट बहुत बार मेंशन भी रहता है कि बाय द लेटेस्ट शिपमेंट डेट ये है और इसके आपके पहले शिपमेंट होनी चाहिए. तो वो चीजें आपको ध्यान में बेसिकली क्या है कि ये एक लीगल कॉन्ट्रैक्ट है और लीगल कॉन्ट्रैक्ट में कोई भी अगर आप उस चीज को फॉलो नहीं करते तो वो कमर्शियल डिस्प्यूट है और वो फिर क्वालिटी इशू का रिस्क आ जाता है. अगर मान लीजिए कि सर्टेन कोई प्रोडक्ट सर्टेन स्पेसिफिकेशन में आपने भी उसमें आपने दोनों तरफ साइन होता है ना, बायर भी साइन करता है और आप भी कंसेंट देते हैं कि इस पर्टिकुलर स्पेसिफिकेशन में हम बायर गुड्स भेजेंगे और इस पर्टिकुलर डेट तक भेजेंगे. अगर मान लीजिए कि वही आप वायलेट करते हैं तो वो चीज़ कवर नहीं होगा. बेसिकली वो क्या है कि आप ऑर्डर जो टर्म्स ऑर्डर के टर्म्स कंडीशन है वो फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं तो वो हम कवर नहीं करते. दूसरा है कॉजेज इनहेरेंट इन द नेचर ऑफ गुड्स. अगर मान लीजिए कि पेरिसेबल आइटम है ठीक है और उनका सेल्फ लाइफ आपको पता है कि उनके पेरिसेबल आइटम के सेल्फ लाइफ होता है वेजिटेबल्स अनियन ठीक है. अगर मान लीजिए कि उस शेप में वो आप उसके बाद अगर आपने शिपमेंट किया और इन बिटवीन अगर वो बीच में आप पहले उसका ड्यू केयर नहीं रखा आपने, मान लीजिए 15-20 दिन का उसका सेल्फ लाइफ है और 15-20 दिन तक वो डेस्टिनेशन नहीं पहुंच पाता है तो ऑफकोर्स उसका वो गुड तो पेरिस हो जाएगा. तो वो चीजें आपको ड्यू केयर रखनी है कि आप वो कवर हम नहीं करते और वो आपको कवर मतलब ध्यान में रखना है कि ये सब चीजें. बायर फेल्योर टू ऑब्टेन इम्पोर्ट लाइसेंस. अगर मान लीजिए कि उसके पास इम्पोर्ट लाइसेंस ही नहीं है, जैसे क्या है कि आपके पास आई कोड होना चाहिए फॉर मेकिंग एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट्स एंड यू डोंट हैव वन बिफोर यू मेड शिपमेंट, आपका एक्सपायर हो गया और हमने शिपमेंट कर दिया, आपका आरसीएमसी भी कंपलसरी कर दिया. यस, सो वो चीजें आपको ध्यान में रखनी है. अगर बायर के पास तो वो गुड छुड़ा ही नहीं पाएगा फिर गोल्ड रिकॉर्डिंग में. बट वो हमें कैसे पता चलेगा बी एक्सपोर्टर आउट. देखिए ये सब चीजें ड्यू डिलीजेंस आपको करना है ना. व्हेन यू आर बिफोर मेकिंग द शिपमेंट यू हैव टू इंश्योर दिस थिंग whether the buyer has got import valid import license or not. उसमें एक ट्रेड लाइसेंस होता है. जैसे मैं अभी रिसेंटली कम अक्रॉस 2-3 केसेस जहां पे एक्सपोर्टर ने उस बायर के ऊपर अप्लाई किया, देन वी कम टू नो फ्रॉम आवर अंडररैटिंग डिपार्टमेंट की दैट ट्रेड लाइसेंस ऑफ दैट बायर हैज गॉट एक्सपायर्ड. तो वो हमने उस पर इंश्योरेंस कवर दैट एक्सपोर्टर वॉज नॉट ऑल्सो नॉट अवेयर ऑफ दैट. लेकिन हम जब इंश्योरेंस कवर देते हैं तो ये सब चीज़ें देखते हैं. तो वो अगर वो वैलिड होता है तभी हम इंश्योरेंस कवर देते हैं. तो वो हमने ये चीज़ कम्युनिकेट की एक्सपोर्टर को, तो उन्होंने कहा उसके लिए उन्होंने अप्लाई किया हुआ है दैट विल गॉट रिन्यूड. तो जब वो रिन्यू हुआ था हमने उनको कवर दे दिया. चाइना का तो ओपन है, ओपन है वहाँ पे. वो ओपन एक सोशल लियो से क्लियर कर दिए, उन्हें वहाँ सीसी के पास आता है लेकिन डबल कस्टमर. नहीं चाइना ने बायर ने क्या किया? बायर ने किसी और लाइसेंस हायर किया किस बंदे से? हाँ, दे चार्ज फॉर दैट. अपने इंपोर्ट के बाद उसको लाइसेंस हायर नहीं कर. नहीं तो उसके पास इंपोर्ट लाइसेंस ही नहीं था. I have to see because this haven't come across. How the port authorities are releasing goods to that buyer? Port authority को तो good release करना है, they don't have to follow this customs all that stuff. नहीं नहीं sir, लेकिन license होना चाहिए. नहीं नहीं, even India. नहीं sir, मैं बताता हूँ. Like suppose I am importing certain item from China. Let's I am giving an example, right? I don't have a license. So what I will do? He is having a license. I will ask him to import on my behalf. I will pay you everything. But invoice. What about the invoice? The जो invoice वो raise करेगा. वो इनके भी आप करेंगे. इनके भी आप. हाँ तो कोई problem. हाँ वो route ऐसे होगा. China में भी ऐसी होगा. हाँ that is okay. But you cannot take that. You cannot take that consignment. हाँ. So that is fine. वो purchase करते हैं. इसमें क्या property market में? इसमें क्या problem होगा? वो certain. That will be that. मतलब license के नाम पे नहीं होगा ना? हाँ. तो आपको invoice भी उसी की party के नाम पे raise करनी पड़ेगी जिसके पास license है. हाँ. Correct. ठीक है. फिर नेक्स्ट क्या था? इंसॉल्वेंसी डिफॉल्ट ऑफ एजेंट कलेक्टिंग बैंक. अब
देखिए ये हम कवर नहीं करते, इसका मतलब मैं समझाता हूँ आप लोगों को कि जैसे मान लीजिए कि बहुत बार क्या था, आपने देखा होगा कि बायर एक बाई हाउस है, वो बिहाफ ऑफ बायर यहाँ ऑर्डर प्लेस कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ और क्या होता कि पेमेंट भी वैसे आपका पेमेंट भी उसी के थ्रू रूट होगा, तो बायर डजंट मेक इट, buyer doesn't make the payment directly to exporter account, is making payment to the buying house and then subsequently it was transferred to the exporter account. So in that case, suppose buyer has made the payment and due to whatever reasons the buying house to which actually placed the order behalf of the buyer is not make the remittance to the exporter. So that their default they are not going to. ठीक है, दूसरी सेकंड एग्जांपल मैं दूंगा कि जैसे डीपी में क्या हुआ, डीपी के ट्रांजेक्शन में क्या होता है कि बैंक हियर बैंक इज प्लेइंग है, सिंस द डॉक्यूमेंट इज रूटेड थ्रू द बैंक्स, सो बैंक इज प्लेइंग हियर बैंक इज प्लेइंग द रोल ऑफ एजेंट, सो सपोज योर बायर बैंक इज सपोज टू मेक द डिलीवरी ऑफ द डॉक्यूमेंट्स बिफोर एक्चुअली द बायर मेक द पेमेंट. Means he, the bank has to receive the payment from the buyer first, then he has to hand over the documents. So, but he does vice versa, उल्टा कर देता है, मतलब payment लिए बिना वो अगर document hand over कर देता है, so that is the default of the correcting a bank. So that is the, we are not, no credit insurance agency covers that, but on a case to case basis we are indemnifying 50% even for that loss. हाँ तो उस केस में आपको रिवोर्स लेना है उस शिपिंग लाइन के अगेंस्ट में. हाँ यस करेक्ट करेक्ट. तो उस केस फाइन, दैट इज हैज टू बी इंश्योर्ड. अगर वो ऐसा नहीं कर रहा है, अगर उसने मिस्टेक ये की है, तो उस केस में आपको रिवोर्स लेना है शिपिंग लाइन के अगेंस्ट में या बैंक के अगेंस्ट में. शिपिंग लाइन का फॉल्ट कैसा है? बैंक शिपिंग लाइन भी कभी कभी डिलीवरी कर देती है सर. डिलीवरी करते हैं पर शिपिंग लाइन के साथ आप क्लेम ले नहीं सकते. अगर बैंक इंटरमीडियरी बैंक इन्वॉल्वड है, अगर बैंक इन्वॉल्वड है तो बैंक एजेंट में आपको रिपोर्ट है सर. डॉक्यूमेंट जब भी एक्सचेंज होगा विद इन बैंक हो गए, कैरियर के थ्रू तो होते ही नहीं है कभी. नहीं होते हैं तो क्लेम फ्रॉम द शिपिंग लाइन. जहां पे एफसीआर कंसाइनमेंट होता है. सो व्हाट इफ अ बैंक, आई एम अ बैंक, आई हैव हैविंग अ डॉक्यूमेंट्स, ही सिटिंग इन जर्मनी, आई एम सेंडिंग अ कार्गो टू जर्मनी, डॉक्यूमेंट्स इज विद मी, आई एम अ एक्स बैंक इन इंडिया, ही इज वाई बैंक इन जर्मनी. करेक्ट. इफ ऑन द फेस वैल्यू आई हैव ऑनेस्टली डिलीवर्ड द डॉक्यूमेंट्स टू हिम विदाउट टेकिंग द पेमेंट, एंड ऑन द कंट्ररी ही हैज deliver the that documents to the agent, he clear the cargo, take the delivery from the shipping line. Shipping line has a liability only until unless he doesn't get the original documents, he cannot deliver the goods. Correct. Immaterial how he got the documents. Okay. Right? So but carrier has no role to play or settle any claim in this form. That is there if when it is the shipment is FCR basis. Immaterial whatever a term is. Shipping line will never give you a claim even a single penny. Sir, this is the case that we are discussing. I'm from the forwarding industry also. Mm-hmm. I'm doing this, so that's why I'm sharing with you. Yeah. I've got experience. I have 22 years experience. No. So shipping. We have also seen come across cases where actually the shipping line got made the delivery fraudulently delivered to the buyer. Not at all. कार्गो फ्रॉम राजकोट टू जर्मनी यूके जर्मनी राइट. द थिंग इज दैट ही इन्वॉल्व ओरिजिनल बिल ऑफ लेडिंग. ही एंश्योर दैट विदाउट ओरिजिनल बिल कंसाइनी विल नॉट गेट द डिलीवरी राइट. Well, the thing is that he has involved a forwarder in company. He has issued his house BL original, and master BL he has released express BL. You can say, yeah, right. Yeah. And he has ensured the shipper that your shipment will not, unless you deliver the documents. Now, the thing is that at the destination part,
because the master bill of lading is a CVA bill. Yeah, so yeah, on the basis of CVA bill, anybody can take the delivery who is having that copy. Yeah, right. Correct. Right. Correct. Correct. Now the thing is that when the shipment reaches that destination, mm-hmm. this Indian agent, it's a local forwarder, mm-hmm. he has submitted documents, his counterpart mm-hmm. of original house bill at CVA master BL. Mm-hmm. On the basis of master CVA BL, mm-hmm. he has taken the DO from the shipping line because shipping line will consider only MBL copy. He has nothing to do with the SBL copy or custom documents. Mm-hmm. Once you you submit the endorsed bill of lading copy, mm-hmm. if it is CVA bill, it will release the DO to you. If it is original, you are submitting original, it will release the DO to you. Mm-hmm. And after that, you have to take the delivery mm-hmm. from the customs. So he has taken the delivery. So the shipper is sitting here with his original house BL that he is saying, how can he take the delivery? Mm-hmm. But in this case also, the shipping line is not at fault. Because shipping line is having following all the procedures and they are leaving the cargo only as per the SOP terms. These are the terms of payment and various, we will see the various risks associated with that particular terms of payment. So advance payment, payment mein toh koi, there is no risk. So letter of credit mein, what risk? We have the letter of credit may be discrepant or usme aapka fir aapka insolvency or buyer bank ka wo default ho sakta hai, protected default bhi ho sakta hai, theek hai. There are three risks is associated with that terms of payment: LC discrepancy, insolvency of the buyer bank, and protected default of the buyer bank. CAD, DPTT, that is basically not the terms of payment, the mode of buyer transfer. Yeah. So CAD that is also usme kya hai ki aapka reputation risk hai, insolvency hai aur fir protected default hai. DA mein bhi wahi hai ki aapka reputation bhi hai, insolvency of the buyer hai aur protected default by the buyer. Coverage of LC discrepancy. Dekhiye hum actually kya hai ki major discrepancy hum cover nahi karte. Major discrepancy basically two types की है, major as well as minus. अगर आपने LC तो आपको पता ही होगा, इसमें एक होता है date of issuance of LC, date of expiry of LC and latest date of shipment. Latest date of shipment से पहले आपको shipment करना है और date of expiry से पहले आपको document present करना है, तो वो उसके बाद अगर ये सब कर रहे हैं तो that comes under the purview of the major discrepancy. That ECGC will not cover. जो दूसरी discrepancy है, minor discrepancy, जैसे comma, full stop, port of loading, Bombay लिख दिया, Mumbai, that we are covering. Port of depreciation, mention किया हुआ है. हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. ठीक है. तो shipment consigned to the bank, अब उसमें क्या है कि आपका resale, आपका अगर मान लीजिए कि अगर उसमें resale होता है, अगर मान लीजिए कि वो नहीं, अगर discrepancy निकालता है buyer, he cannot take the delivery of the goods. Correct. तो उस केस में टाइटल आपके पास है, आपको या तो गुड्स को रीसेल करना पड़ेगा या रीइंपोर्ट करना पड़ेगा. जैसे मान लीजिए 10 लाख का शिपमेंट है एलसी पे, साइट एलसी पे, और शिपमेंट नहीं लिया बायर ने, तो आपको दूसरे बायर को भेज रहे हैं 8 लाख में, तो जो 2 लाख का लॉस है आपको, उसका हम 90% आपको क्लेम दे देंगे, ठीक है. और अगर उस ज्यादा लॉस हो रहा है तो उसका रिस्ट्रिक्शन है सब्जेक्टेड टू 25% ऑफ द जीआईवी. और अगर एक टर्म्स ऑफ पेमेंट होता है LCOD, जहाँ पे एक सेट ऑफ डॉक्यूमेंट्स अपार्ट फ्रॉम LC, एक सेट ऑफ डॉक्यूमेंट डायरेक्टली बायर को चला जाता है, तो उसमें बायर गुड्स ले लेता है, ई टेक द डिलीवरी ऑफ द गुड्स, तो उस केस में ECGC पूरा 90% इंडेमनिफाई करता है. कवर फॉर LC शिपमेंट गुड्स एंड कंसाइड टू द बायर. जैसे हमने पहले बताया कि उसमें आपको अगर LCOD का ट्रांजैक्शन, उसमें क्या होता है कि ये LCOD ट्रांजैक्शन है जिसमें क्या है कि दोनों पे रिस्क है. LC पे, LC ओपनिंग बैंक पे भी है और बायर पे भी है. ऐसे बताया कि जैसे LC एक तो एक सेट ऑफ डॉक्यूमेंट सीधे बायर को भी जाता है, तो उसको आप अगर LCOD मतलब वो अपने आप कवर नहीं है, इसके लिए आपको एंडोर्समेंट कराना पड़ता है. अगर इस तरह का ट्रांजेक्शन है तो आप पॉलिसी में एंडोर्स करा लीजिए, देन इट विल गेट कवर्ड. मतलब इसके कहने का मतलब है कि आपको दोनों पे इंश्योरेंस कवर लेना है, बैंक पे भी और बायर के ऊपर. तो देखिए
अंडरराइटिंग हम तीन तीन करते हैं बेसिकली, हमारा तीन अंडरराइटिंग फैक्टर्स है। देखिए ये सब कंट्री अंडरराइटिंग है, इसमें लेटर रिपोर्ट है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, दीज आर द फैक्टर्स ऑन द बेसिस वी आर असेसिंग ऑन दैट पर्टिकुलर कंट्री। एक्चुअली ऐसा है, हमने जितनी भी वर्ल्ड में कंट्रीज हैं हमने उसको 7 कैटेगरीज में क्लासिफाई किया है, A1, A2, B1, B2, C1, C2 और D। तो डिपेंडिंग अपॉन दीज पैरामीटर्स हम उस कंट्रीज को उस पर्टिकुलर सेगमेंट में रखते हैं। A1 में जैसे आपके USA और यूरोपियन कंट्रीज हैं ज़्यादातर सारी, तो उसको हमने A1 में रखा है क्योंकि वहाँ पे इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशंस बेटर हैं एज कम्पेयर टू द अदर कंट्रीज लाइक मिडिल ईस्ट, इराक ले लें, ईरान ले लें। सिमिलरली इन्हीं फैक्टर्स को अगर हम देखें दूसरी कंट्रीज में लाइक ईरान में देख लें या अफगानिस्तान में देख लें या फिर आप क्या कहते हैं दूसरी कंट्रीज लाइक जॉर्डन में देख लें, पैलेस्टीन में देख लें, तो वो उतनी स्टेबल नहीं है जितनी आपकी यूएसए या यूरोपियन नेशंस हैं। तो इसीलिए उनको हमने नीचे के ग्रुप में रखा है। और जैसे आपका अभी रिसेंटली पाकिस्तान के साथ हमारा जो इशू चल रहा था, हमने पाकिस्तान को ऑफ कवर कर दिया था, लेकिन ऑन द बेसिस ऑफ कि हमारे रिलेशन से हमने उसमें मेडिसिन के केसेस पे, फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट पे हम उन पर इंश्योरेंस कवर दे रहे हैं। फिर जो बायर के ऊपर जो हम लोग रिस्क अंडरराइट करते हैं वो उसके फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल पैरामीटर्स होते हैं। नॉन फाइनेंशियल पैरामीटर्स जैसे बायर कब से है, उसका किस लाइन ऑफ बिजनेस क्या है, कंपनी में कितने एम्प्लॉयज़ हैं, फैक्ट्री उसकी ओन्ड है या रेंटेड है। फिर फाइनेंशियल मीटर्स में उसका इनकम स्टेटमेंट हम पूरा देखते हैं, बैलेंस शीट देखते हैं, नेटवर्क देखते हैं, प्रॉफिट देखते हैं, ये सारी चीज़ें, उसकी ओवरऑल फिर रेटिंग क्या है, उस बेसिस पे हम बायर के ऊपर एक्सपोजर लेते हैं। अगर नेटवर्क उसकी नेगेटिव है तो हम उस पर एक्सपोजर नहीं लेते हैं जनरली। तो ये अप्रेजल एक्सपोर्टर्स का, जहाँ हमारा एक्सपीरियंस कैसा है उस एक्सपोर्टर के साथ, उसकी फाइनेंशियल्स कैसे हैं, प्रॉफिट में है कि नहीं, उसके फाइनेंशियल रेशियो, करंट रेशियो, डेट इक्विटी रेशियो, नेटवर्क कितनी है, ये सारे पैरामीटर्स हैं जिस बेसिस पे हम इंश्योरेंस कवर प्रोवाइड करते हैं। ये बास्केट है एक्चुअली ईसीडीसी पॉलिसीज का, और डिपेंड्स ऑन कि आपका एक्सपोर्टर्स का रिक्वायरमेंट क्या है। देखिए हमारे पास प्रोडक्ट कई तरह के हैं, आप अपने सारे बायर कवर कराने चाहते हैं तो भी प्रोडक्ट है, एक पर्टिकुलर बायर का सारा टर्नओवर कवर कराना चाहते हैं तो भी प्रोडक्ट है, एक पर्टिकुलर बायर की एक आउटस्टैंडिंग कवर कराना चाहते हैं उधार, वो भी है प्रोडक्ट, एक पर्टिकुलर बायर का आप पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट कवर या पर्टिकुलर शिपमेंट कवर कराना चाहते हैं वो भी प्रोडक्ट है, एक पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन है जो आप कंसाइनमेंट बेसिस में कर रहे हैं तो वो भी हमारे पास प्रोडक्ट है, अगर सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट्स कर रहे हैं तो उसके लिए भी प्रोडक्ट है। तो डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, उसके लिए अलग अलग प्रीमियम शेड्यूल है टर्म्स ऑफ पेमेंट और कंट्री क्लासिफिकेशन के ऊपर फ्रेम रेट्स होते हैं। ये जो आपकी पॉलिसी है स्टैंडर्ड पॉलिसी, स्टैंडर्ड पॉलिसी इसमें क्या है कि इसमें सारे आपके इसमें क्या है कि आपका ये इस पॉलिसी में आपका सारा बिजनेस आपका कवर होगा, और इसमें दो ऑप्शंस आपको अवेलेबल रहते हैं कि आप अगर इफ यू वांट टू एक्सक्लूड एलसी ट्रांजेक्शन और एलसी ट्रांजेक्शन देन यू कैन एक्सक्लूड दोज एलसी ट्रांजेक्शन और कोई आपका एसोसिएट बायर, एसोसिएट बायर का मतलब कि इसमें आपका बाहर की कंपनी में आपका स्टेक हो, फाइनेंशियल स्टेक है, या फिर मैनेजमेंट कॉमन है, जैसे आप यहाँ भी मैनेजमेंट में एक्सपोर्टर फॉर्म जो आपकी सप्लाई करे गुड्स एंड सर्विसेज, और आपका बायर में भी आपका कॉमन मैनेजमेंट आप वहाँ मैनेजमेंट में है, तो विल ट्रीट एज एसोसिएट बायर एंड विल यू कैन एक्सक्लूड दोज बायर्स फ्रॉम योर कवर प्रीव्यू। इसमें बस और एडवांस और एलसी पे कोई प्रीमियम नहीं पड़ेगा, रेस्ट अगर आपका जो भी आपके बायर्स हैं, सपोज 10 बायर हैं आपके साथ, 10 बायर में से आपके साथ 2 बायर ऐसे हैं जो उसको एक को आप एलसी पे कर रहे हैं एक को एडवांस में कर रहे हैं तो वो एक्सक्लूड हो जाएंगे, रेस्ट 8 ऑफ द बायर्स हम आपके कवर कर लेंगे, और सब पे जो भी 8 बायर्स के आप शिपमेंट करेंगे एडवांस और एलसी को छोड़ते हुए दैट वी विल कवर एंड सब पे प्रीमियम पड़ेगा। इस पे पॉलिसी में परसेंटेज कवरेज जो है 90% है। ये रिलेटिवली ये बेसिकली पॉलिसी अगर आपका टर्नओवर 5 करोड़ से ज़्यादा है एक्सपोर्ट टर्नओवर तब एप्लीकेबल होगी, और एक साल की ये पॉलिसी है एंड दिस इज द पॉलिसी अगर आपका टर्नओवर 5 करोड़ तक रहता है। इसमें डिफरेंस दोनों में ये है कि इसमें परसेंटेज कवर आप देखेंगे फ्लैट 90% नहीं है, 95% कमर्शियल है और 100% पूरा पॉलिटिकल है, और मिनिमम प्रीमियम इनिशियली आपको इसमें 5,000 देना है और उसमें आपको 10,000 देना है। इसमें ये मिनिमम प्रीमियम का मतलब ये है कि ये अमाउंट जब आप देंगे टुवर्ड्स विद अलोंग विद द पॉलिसी प्रपोजल ये एडजस्टेबल अमाउंट है, जैसे जैसे शिपमेंट आप करेंगे
मान लीजिए पॉलिसी एक साल की है, आपने कोई भी शिपमेंट नहीं किया, आप कहेंगे मुझे 5000 वापस कर दो, तो दैट इज नॉट रिफंडेबल बिकॉज दिस इज एडजस्टेबल अमाउंट। अगर आप शिपमेंट करते हैं तो उससे एडजस्ट हो जाएगा, और अगर फर्दर कोई शिपमेंट करते हैं अगर जिसपे प्रीमियम ड्यू है अपार्ट फ्रॉम दिस 5000 तो वो आपको रेमिट करना है, ठीक है। तो इसमें कवर रिलेटिवली ज्यादा है, 95% मैक्सिमम कवरेज और 100% पूरा पॉलिटिकल है। नो क्लेम बोनस, अगर आपने उस साल कोई क्लेम नहीं लिया तो 5% आपको जब पॉलिसी रिन्यू करेंगे तो 5% डिस्काउंट दे देंगे। इसमें कोई फिक्स अमाउंट भी है कि आपको इतना एक्सपोर्ट होना चाहिए? नहीं, 5 करोड़ तक का, इसमें इस पॉलिसी में 5 करोड़। नहीं नहीं, मैं देखिए इस पॉलिसी में अगर आप ये, अगर आपका टर्नओवर 5 करोड़ तक का है तो ये पॉलिसी एक साल की रही, अगर उससे ज्यादा है तो दिस वन विल बी। इन केस आप सारे बायर कवर कराना चाहते हैं तो, अगर आप सिलेक्टिव हैं तब ये पॉलिसी वैलिड नहीं है दोनों। हाँ, आपके पास 5 बायर हैं या 10 बायर हैं, कहेंगे कि मुझे 2 ही बायर के ऊपर कवर करें तो हम आपको ये पॉलिसी नहीं एडवाइस करेंगे दोनों, फिर हम आपको सिलेक्टिव बेस पे कवर देंगे, इस पे ये ले लीजिए अलग से पॉलिसी, इस पे ये ले लीजिए अलग से। जी, ये एक्सपोर्ट टर्नओवर पॉलिसी, ये तीनों सिमिलर पैरामीटर्स में, इसमें ये है कि अगर आपका टर्नओवर इतना ज्यादा है कि हम उस पर प्रीमियम कैलकुलेट कर रहे हैं एट द टाइम ऑफ सबमिशन ऑफ योर प्रपोजल, और प्रीमियम आपका बन रहा है 20 लाख रुपए आफ्टर ऑफरिंग डिस्काउंट ऑफ 20% अप फ्रंट फ्रॉम द डे वन, तो ये पॉलिसी आपके लिए वैलिड होगी। अगर आप सारे बायर कवर कराना चाहते हैं, टर्नओवर आपका बहुत ज्यादा है और प्रीमियम आपका डिस्काउंट ऑफर करने के बाद 20% पर 20 लाख का प्रीमियम बनता है, तो रेस्ट ऑल द फीचर्स आर सेम, कवरेज इसमें भी 90%। दिस पर्टिकुलर पॉलिसी मेड फॉर अ बिग एक्सपोर्टर्स, बिग एक्सपोर्टर्स वी हैविंग मोर देन 100 क्रोर्स, तभी आपको वर्किंग अमाउंट। और ये जो क्रेडिट लिमिट है ये इन तीनों ही पॉलिसी का पार्ट है। कहने का मतलब है जब आप पॉलिसी ले लेना ही सफिशिएंट नहीं है, हर एक बायर को आप उतनी वैल्यू की आउटस्टैंडिंग तक कवर करेंगे जब आप सेपरेटली उन बायर के ऊपर बायर वाइज अप्रूवल लेंगे, देन विल द रिस्क विल गेट इंश्योर्ड प्रॉपर्ली। ये आपका बायर एक्सपोजर पॉलिसी है, ये एक सिलेक्टिव केस के लिए। अगर मान लीजिए एक ही बायर आपको कवर कराना है, लेट अस से आप किसी बायर के ऊपर 1 करोड़ का टर्नओवर रखते हैं साल में, और लेट अस से डीए 90 टर्म्स ऑफ पेमेंट, लेकिन आपकी आउटस्टैंडिंग उस बायर के ऊपर केवल 20 लाख की रहती है, तो आपको पूरा 1 करोड़ पे पॉलिसी लेने की जरूरत नहीं है, केवल 20 लाख के ऊपर आप कवर ले लीजिए। यूएसए के केस में 1.35 का परसेंट का जो A1 ग्रुप कंट्रीज हैं, और A2 ग्रुप कंट्रीज लाइक दुबई, सऊदी अरेबिया एसेट्रा, इट इज 1.8%। फ्लैट प्रीमियम रेट है, इसमें कोई क्रेडिट लिमिट, दिस इज सेपरेट, इसका इन सब चीजों से कोई लेना देना नहीं है। ये जो क्रेडिट लिमिट है, this is the part of these three policy, export turnover policy, small exporter policy and standard policy, and this one is mutually exclusive, ye alag hai unse, unka koi lena dena nahi hai. Agar maan lijiye aap selective base pe cover chahiye aapko 10 buyer mein aap mein se aap do cover karana hai, to do policy aapko alag alag leni padegi is tarah se. Isme percentage cover relatively kam hai, 80% hai. रेस्ट ऑफ द थिंग्स, अगर एलसी पे कर रहे हैं तो ऑटोमेटिक अप्रूव, आप 25,000 अगर उसकी रैंकिंग है तो आप कर सकते हैं। ये अगर आप, ये वो पॉलिसी अगर आप पर्टिकुलर एक ऑर्डर या पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन ही कवर कराना चाह रहे हैं, इस इन दोनों में डिफरेंस ये है, इस वाले में अगर आप रेगुलर शिपमेंट कर रहे हैं तो ये पॉलिसी है आउटस्टैंडिंग आपकी 20 लाख तक है, टर्नओवर 1 करोड़ का लेकिन आउटस्टैंडिंग 20 लाख का, तो 20 लाख की आप पॉलिसी ले सकते हैं। हमारे कस्टमर बैठे हुए स्मार्ट इंटरनेशनल में, मिस्टर जॉनसन, उनको हमने एक पॉलिसी दी है P1 पे, इस पे 2.5 करोड़ की। तो ये स्पेसिफिक शिपमेंट पॉलिसी है जहाँ पे आप पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन या पर्टिकुलर ऑर्डर कवर करना चाहते हैं, 80% इसमें भी कवर है। जैसे ही आपका शिपमेंट आपने किया, पैसा आ गया, पॉलिसीज ओवर, एक क्योंकि हमने एक ट्रांजैक्शन ही कवर किया, एक ऑर्डर ही कवर किया। ये उन एक्सपोर्टर्स के लिए जिन्होंने अभी रिसेंटली एक्सपोर्ट शुरू किया है और उनको नहीं पता कि फर्दर उस बायर से हमारे ऑर्डर्स आते रहेंगे या नहीं आते आएंगे, वंस इन अ ब्लू मून आपके पास ऑर्डर आ गया, एक पर्टिकुलर ऑर्डर, तो आपने ये पॉलिसी ले ली। प्रीमियम रेट जो आपको बता रहा था 7-fold है, जो A1 A2 B1 B2 डिपेंडिंग अपॉन द कंट्री रिस्क इन क्लासिफिकेशन, जितना कंट्री आपकी A1 होगी प्रीमियम रेट उतना कम होगा, जितना नीचे होगी उतना ज्यादा होगा। रिस्ट्रिक्टेड कवर कंट्री का मतलब क्या है कि कुछ कंट्रीज को हमने रिस्ट्रिक्टेड कवर में डाला है, जैसे सूडान, टोगो, नॉर्थ कोरिया, इसलिए क्योंकि उसमें हम हर एक ऑर्डर के ऑर्डर बेसिस पे हम देखते हैं कि कंट्री रिस्की है ना,
तो उस कंट्री के ऊपर हर एक ऑर्डर के ऊपर आपको अप्रूवल लेना है। क्लेम के टाइम पे ये बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको सबमिट करने होते हैं, जो ऑर्डर कॉपी, इनवॉइस कॉपी, बिल ऑफ लेडिंग, नॉन पेमेंट एडवाइस फ्रॉम द ओवरसीज बैंक, ओरिजिनल अनपेड रिटर्न बिल ऑफ एक्सचेंज, प्रोटेस्ट नोट, करस्पॉन्डेंस जो आप कर रहे हैं, अगर आपने होल्ड टर्नओवर पॉलिसी दी है तो 2 ईयर्स स्टेटमेंट चाहिए होगा सर्टिफाइड बाय और बैंक, अदरवाइज ये जरूरी जिसकी कोई जरूरत नहीं है। तो ये है, और कुछ हमारी ऑनलाइन फैसिलिटीज हैं जो हम आप देख सकते हैं, अगर आप हमारे कस्टमर है लॉग इन आई डी पासवर्ड यूज करके, ये आपकी क्रेडिट लिमिट का क्या स्टेटस है, कंट्री क्लासिफिकेशन, बायर कौन कौन से डिफॉल्ट लिस्ट में है ये आपको पता चल सकता है, आपका प्रपोजल का क्या स्टेटस है, क्लेम का क्या स्टेटस है, फॉर्म डाउनलोड, आप फॉर्म सारे डाउनलोड कर सकते हैं। थैंक यू सो मच सर। ओके, थैंक यू श्रीवास्तव जी एंड मिस्टर देशमुख, थैंक यू फॉर दिस वेरी नॉलेजेबल सेशन ऑन दिस ईसीजीसी स्कीम। नाउ आई प्रेजेंट अ मोमेंटो ऑफ श्रीवास्तव।